आप लोग को गाइस ईद मुबारक। आप लोग को स्वागत हमारी नई वीडियो फात किंग ब्लॉग में गाइस। तो बहुत लोग बैठा हुआ है और मुन्नी भी। तो गाइस आज है मेरी खस्सी, आज जवा होगा इसीलिए। तो गाइस और परसों होगा ये वाली खस्सी, ये बंदरू परसों होगा और उजलू आज होगा। जो इधर है ना गाइस तो आज होगा और उधर वाला कल होगा। तो गाइस तो कितना अच्छा से बेचारा हम लोग को अफसोस लगता है गाइस। वो टकली का बच्चा हुआ इस गाइस तो रहने का। तो चलते हैं गाइस, सीधा टकली को दिखाता हूँ आप लोग को, चलो। तो गाइस ये रूम में आया घुस के खाने, लाइट जला के दिखाता हूँ। देखा इसको भूख लगे गाइस तो इसको पहले कट्टू देता हूँ गाइस। तो गाइस आज जगह होगा इसीलिए गाइस। देखो आज के लिए इतने, तो मिलते हैं, बाय।